मार्वल फैंस, आज मैंने 3D प्रिंट करी है मिस मिनट्स, जो हमने लोकी के सीजन में देखी थी। Welcome to the Time Variance Authority. I'm Miss Minutes. सो इस वक्त मार्वल का क्रेज फिर से एकदम पीक पे है। डूम्सडे का ट्रेलर दे दिया, घोस्ट राइडर अनाउंस कर दिया और बस कुछ ही दिनों में स्पाइडरमैन थिएटर पे आने वाली है। और अगर अच्छा टाइम आ रहा है तो क्यों ना क्लॉक प्रिंट की जाए। इसको प्रिंट होने में लगभग 4 घंटे लगने वाले थे। इसका प्रिंट काफी अच्छा आया। देन सपोर्ट रिमूव करके क्लॉक किट लगाई एंड हियर इज द रिजल्ट।